दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अपने जियो फ़ोन में अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपली जाना है अपने जियो फ़ोन के ब्राउज़र में। वहाँ जाकर आपको सर्च बार में सर्च करना है बेस्ट वेब। बेस्ट वेब सर्च करने के बाद ये आ गई है बेस्ट वेब। अब आपको पहले ही ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब ये साइट खुले तो आपको सिंपली नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा योर नेम रिंगटोन, उसी पर क्लिक करें। अब आपको हिंदी रिंगटोन बनाना है तो हिंदी पर क्लिक कर दें। अब अपना नाम डालें। यहाँ अपना नाम डालना है। जैसे मैं डाल लेता हूँ पवन। पवन डाल लिया। अब आपको यहाँ जाना है सिलेक्ट म्यूजिक। और यहाँ से आपको एक म्यूजिक चुन लेना है। मैं पहले ऑप्शन पर ही कर देता हूँ, कुछ भी नहीं। तो अब आपको करने के बाद सिलेक्ट करने के बाद आपको करना है क्लिक हियर। तो इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। अब आपको यहाँ से डाउनलोड भी कर लेना है। जैसे मैं कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरा रिंगटोन डाउनलोड हो गया है। अब मैं आपको सुना देता हूँ। अरे मैंने कोई सॉन्ग ही नहीं लिया था, इसलिए कोई सॉन्ग नहीं आ रहा है। अब मैं चुन लेता हूँ पहले नंबर का। अब आपको क्लिक हियर पर करना है। अब आपको डाउनलोड कर लेना है। ये डाउनलोड हो चुका है। अब मैं आपको बजा कर बताता हूँ। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड लाइक करें और अधिक से अधिक करें ताकि हमारी ये वीडियो किसी और को भी मिल जाए।